चलो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपको बताऊंगा कि जो हमारे फार्मर हज़रात हैं वो कैसे प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं बी कीपिंग के लिहाज से। बी कीपिंग एक ऐसा शोबा है कि इससे आप ना सिर्फ हनी हासिल कर सकते हैं, बल्कि इससे हम डिफरेंट अपनी जो है क्रॉप्स हैं उसका भी हम इससे हमारी क्रॉप्स की जो है प्रोडक्शन वो भी इंक्रीज़ होती है। तो आइए हम आपको दिखाते हैं बी कीपिंग के अंदर के बीज को। ये है जी हमारी बीज। ये न्यूली अभी बॉक्स तैयार किया है, इसमें क्वीन बन चुकी है। अब हम आपको क्वीन दिखाते हैं इसकी। ये देखें, इसमें फ्रेम के ये 3 हिस्से करती है बीज। ये यहाँ पे इसके बच्चे होंगे, ये यहाँ पे ये देखें, ये सारा ये इसने पोलन इकट्ठा किया हुआ है और ये ऊपर इसने हनी डाला हुआ है। इसी तरह ये हर फ्रेम का ये इसी तरीके से ये बनाती है। ठीक है, ये देखें, अब मैं आपको इसकी क्वीन दिखाता हूँ कहाँ पे है। ये सारा जो है पूरा बॉक्स ही है वो एक क्वीन के सर पे ही चलता है। क्वीन ना होगी तो बॉक्स आपका ख़राब हो जाएगा। इस पे क्वीन नहीं है। मैं अगले छत्ते पे आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है इसके नीचे, ये इसके एग्स हैं, ये पोलन है, ये हनी इसमें स्टोर करना इसने स्टार्ट किया है। ये देखिए, इसमें क्वीन ने भी एग लेइंग स्टार्ट कर दी है, क्योंकि न्यूली क्वीन थी। ये इसमें इसने एग लेइंग स्टार्ट कर दी है। मैं आपको ये देखें, इसमें बच्चे दिए हुए हैं। मैं आपको क्वीन दिखाऊं, इस फ्रेम पे भी क्वीन नहीं है। देखेंगे, हमें क्वीन अभी मिली नहीं है। ये देखेंगे, ये है ड्रोन, निकट्टू मक्खी। ये सारी कारकुन हैं, ये ड्रोन हैं। इस पे हमें क्वीन नज़र नहीं आई। क्वीन कहाँ गई? इस वक्त यहाँ पे हमारे सीज़न जो चल रहा है ना, वो बरसीम जो चारा है उसका है, फ्लावरिंग उस पे है। तो ये अब जो बीज हैं ये उसी का हनी तैयार कर रहे हैं, और साथ में वो जामुन फ्रूट जो सा है जामुन का है, उससे ये हनी कलेक्ट करते हैं इस सीज़न में। मैं आपको क्वीन दिखाना चाह रहा था। क्वीन कहाँ गई?
ये क्या, ये था दूसरे फ्रेम इसमें, क्योंकि ये न्यू बॉक्स तैयार किया है, इसमें जो मक्खियों की तादाद कम थी, तो ये दूसरे बॉक्स में एक्स्ट्रा उन्होंने बनाया हुआ था, तो वो उतार के इसमें रख दिया। इसमें थे एग्स थे, तो उन्होंने इस पे क्या है देखें, ये इस पे उन्होंने तैयार कर लिया है इसको। ये देखें, इस पे ये बच्चे थे उसमें, तो मैंने इस पे रख दिए थे, इन्होंने इस पे कैप करके इनको बच्चों को तैयार कर लिया प्रोड्यू। ये देखें बच्चे इसमें पैदा हो रहे हैं, जब ये खाली हो जाएंगे तो हम इसको निकाल देंगे बाहर। ये भी बाजार मार्केट में सेल होता है। इस पे हमें कोई नज़र नहीं आई। क्वीन का साइज़ आम ये मक्खी से थोड़ा सा बड़ा होता है। चलिए आए, मैं आपको दूसरे बॉक्स में दिखाता हूँ, उसमें नज़र नहीं आई हमें। एक काम करते हैं आप बंद। ये देखें इसमें 2 मिनट में हूँ। ये देखें, उन्होंने हनी भी तैयार किया हुआ है और पोलन भी है, लेकिन आई थिंक मलका ने अभी एग लेनी स्टार्ट नहीं की क्योंकि न्यूली क्वीन है ये। ये देखें, ये ना क्वीन यही एग दी हुई है। ये इसमें ना और क्वींस प्रोड्यूस कर रही हैं ये वाले जो है ना बॉक्सेस, ये वाले, ये क्वीन के बॉक्स हैं। इधर भी ये है इसका क्वीन का बॉक्स, लेकिन ये एक ही प्रोड्यूस करेंगे, जो अच्छी होगी इसको रख लेंगे, बाकी सबको ये मार देंगे।
इसमें उन्होंने शहद डाला हुआ था, लेकिन हमें ये नहीं चाहिए, हमने इसको निकाल दिया। इसमें हैं एग्स हैं, बच्चे हैं, इसलिए हम ये वापस इसमें रख देंगे। जिसमें कुछ भी नहीं है ये हम बाहर निकाल देंगे।